नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं राइड विद जर्नी। और आज होने वाला है मेरा 300 किलोमीटर का सफर, जो कि अभी 4:30 बज रही है और लगभग मैं इसको 10 बजे तक मैं कंप्लीट कर लूंगा। ये मेरा पटना टू बांका मेरा घर हुआ। पटना से मैं बांका घर जाऊंगा, जिसका मेरा जाने का जो रास्ता रहेगा वो पटना से क्या कहते हैं बख्तियारपुर, बख्तियारपुर से रहेगा क्यूल, क्यूल से रहेगा मुंगेर, मुंगेर से सुल्तानगंज जहाँ से आया जाता है वहाँ। और वहाँ से फिर मेरा क्या कहते हैं असरगंज पड़ता है, थोड़ा सा आगे जाके इंग्लिश मोड़ पड़ता है, फिर बांका पड़ता है। वहाँ से मैं अपना घर जा रहा हूँ आज। आज दिखाते हैं आपको। तैयार हो चुके हैं, मेरा बैग पैक हो चुकी है। मेरे पास सैडल बैग नहीं है, तो सैडल बैग के कारण मैं अपना ट्रिप बाइक से नहीं छूट सकता। ऐसे तो मेरे लिए आसान तरीका है ट्रेन। ट्रेन पकड़ा यहाँ से 500 रुपये में मैं अपना घर, लेकिन मैं ट्रेन से नहीं जा रहा हूँ, मैं अपना बाइक से जाऊँगा। तो इसलिए दो मेरा बैग है, बैग पैक बैग है, बस उसी से मैं जाऊँगा। अभी तो मेरे पास जैकेट भी नहीं है, लेकिन आ जाएगी तो बड़ी बात नहीं है, दे देंगे। हाँ, आज मैंने राइडिंग शूज लिया हुआ है, वो भी लोकल ही है, अभी कंपनी वाली नहीं है, 10-12 हज़ार रुपये वाली नहीं है, 1000-2000 वाली है। सुबह के बज रहे हैं 5 और मेरा बाइक है रेडी। अब निकलते हैं हम माका की ओर।